अस्सलाम वालेकुम। सर्दियों के इस मौसम में अस्थमा यानी दमा, खांसी, नज़ला ज़ुकाम ये वो अमराज हैं जो कि मौसम सरमा में अक्सर लोगों को मुतासर करते हैं और इसके लिए वो बहुत महंगी महंगी एंटीबायोटिक्स और बहुत कीमती सिरप इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उससे कोई खातर खा कामयाबी हासिल नहीं होती। अंडों का इस्तेमाल इस मौसम में निहायत मुफीद है। ख़ास तौर पर अगर बच्चों को खांसी हो जाए तो अंडे की जर्दी को शहद में मिक्स करके उसे दिन में कई दफ़ा खाने के लिए दें। इसी तरह अंडे बड़े अफराद भी खाकर अपनी इम्यूनिटी में बेहतर तौर पर इजाफ़ा कर सकते हैं। अंडे में पाए जाने वाले विटामिन्स, मिनरल्स और ट्रेस एलिमेंट इंसानी सेहत के लिए निहायत मुफीद हैं। इसी तरह से मलट्ठी भी इसके लिए निहायत मुफीद है। एक सिरप बना लें, 1 किलो पानी, उसमें 100 ग्राम मलट्ठी और 50 ग्राम कस्तशीरी। अगर अकेली खांसी हो तो कस्तशीरी प्लस ग्राम ला लें। अगर अस्थमा यानी साथ दमा हो तो फिर 100 ग्राम मलट्ठी और 100 ग्राम कस्तशीरी मिला लें। ये मिलाकर उसे पकाएं। जब आधा रह जाए तो छान लें और सुबह दोपहर शाम एक एक कप इसमें से लें और इसमें 1 चाय वाला चम्मच हल्दी पीते वक्त मिक्स कर लें और इसे नोश फरमा लें। ये दमा और खांसी के लिए निहायत मुफीद है। अगर आपके पास वसाइल हों तो आप जैतून का तेल 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम अगर ये निहार पी लें तो ये भी सर्दियों के अमराज नज़ला ज़ुकाम, खांसी और दमा के लिए निहायत मुफीद हैं। लिहाजा हमें अपनी ग़िज़ा से फ़ास्ट फूड, जंक फूड, कोला ड्रिंक्स और बेकरी के आइटम्स और तमाम मिठाइयों का इस्तेमाल तर्क कर देना चाहिए। जो पैसे हम इन ग़िज़ाओं पे इस्तेमाल करते हैं वही पैसे हमें मुफीद ग़िज़ाओं पर इस्तेमाल करने चाहिए ताकि हमारी क़ुव्वत मुदाफ़अत बढ़ सके। इसी तरह से 30 से 40 मिनट धूप में बैठना चाहिए और ऐसी तमाम ग़िज़ाएँ जो कि सेहत के लिए नुकसानदेह हैं उनका इस्तेमाल तर्क कर देना चाहिए। अपनी ग़िज़ा में फ्रूट और सब्ज़ियों और